ये 3 बोतल अगर तुम स्कूल लेकर जाओ तो तुम्हारा प्रिंसिपल भी हैरान हो जाएगा और आखिरी वाला देखकर तुम्हारा मैम भी इम्प्रेस हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर तुम बॉय हो तो लाइक करो और अगर गर्ल हो तो लाइक करके सब्सक्राइब करो। अगर तुमने कुछ नहीं किया तो मैं समझ जाऊंगा, तुम कुछ और हो तो जल्दी करो। नंबर 1, 2 in 1 बोतल। एक साइड पानी और एक साइड जूस लेकर जा सकते हो। तुम्हें 2 बोतल लेने की जरूरत नहीं है, एक ही बोतल लेकर जाओ और इससे पानी और जूस एक साथ में पियो। नंबर 2, ये फोल्डिंग बोतल। इससे तुम फोल्ड और अनफोल्ड दोनों ही कर सकते हो। ट्रैवलिंग के लिए बहुत मजेदार है, इसे देखकर तो तुम्हारा दोस्त भी पागल हो जाएगा।